good morning all of you. Myself Dasan Parmar, and today this unit number is 9 and unit name is valuation. And in this video session we will discuss about sinking fund method and different types of value and factors affecting value of a property. Okay, so first of all we will discuss about sinking fund method. So sinking fund hum kisko kahenge? So in this slide we will talk about sinking fund method. The depreciation of the property is assumed to be equal to the annual sinking fund plus the interest on the sinking fund for that year. Through sinking fund method depreciation hum kisko bolenge ki jo bhai annual sinking fund hai aur jo uska interest ऑन द सिंकिंग फंड फॉर दैट ईयर, जो पर्टिकुलर ईयर का जो इंटरेस्ट होगा वो भी उसके ऊपर हम एडिशन करेंगे तो बाद में क्या हमको मिलेगा, डिप्रिसिएशन, पर्टिकुलर डिप्रिसिएशन फाइंड कर सकते हैं. और इफ वन रुपीज इफ आई इज द इंटरेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट एनुअल सिंकिंग फंड इंटरेस्ट इंस्टॉलमेंट स्मॉल पी टू एक्यूमुलेट वन रुपीज इन एन ईयर्स. सपोज वी हैव टू टॉक अबाउट रेट ऑफ इंटरेस्ट इज हाई एंड with the help of sinking fund method the annual sinking fund installment, जो annual sinking fund installment है उसको हम ई से डिनोट करते हैं. एंड जो उसका जो accumulate वन रुपीज़ जो n year के बाद हमको वन रुपीज़ accumulate करने के लिए, तो इसका equation क्या होगा, तो इसका equation होगा small p is equal to i upon वन in bracket वन plus i bracket over raised to n minus वन. After that if I is the rate of interest and 1 rupees is deposited every year, so total sinking fund accumulated at the end of n years is q is equal to 1 plus I raised to n minus 1 upon I. Or rate of depreciation in n years is equal to p multiplied by q percentage. So in this slide we talk about if I is the rate of interest and 1 rupees is deposited every year. Suppose ki hum baat karte ki every year hum 1 rupees hai wo deposit karte hai aur jo uska rate of interest hai wo hai I, tab jo total sinking fund hum accumulate karenge after n years at the end of n years, to wo kitna sinking fund hum accumulated hoga, to usko find karne ke liye yahan pe equation hai q is equal to 1 plus I bracket over raised to n minus 1 upon I. After that, rate of depreciation in n years. So, rate of depreciation hai wo n years mein, wo aega p multiplied by q in percentage. Now, different forms of value. So, different forms of value ki baat kare to, generally 15 types of value are present available in valuation. So, one by one we discuss about in detail. Different forms of value. In first one is a market value. So market value हम किसको बोलेंगे, तो जब भी market value की बात करें तो market value किसको कहेंगे, तो जो it is a market, first one is a market value, second one is a book value, third is a scrap value, fourth is a salvage value, fifth one is accommodation value, sixth one is distress value, seventh one is monopoly value, 8th one is replacement value, 9th one investment value, 10th sentimental value, 11th speculative value, 12th annual value, 13th potential value, 4th occupational value, and 15th is a present value. So here 15 types of value are available in the value. So one by one in depth we will discuss in detail. Okay, so in next slide we talk about market value. So market value hum kisko kahenge, so jo the amount which can be obtained by any particular value for particular time from the open market if the property is put for sale. So suppose ke so
उसका मार्केट वैल्यू हम उसको बोलेंगे। उसके बाद जो मार्केट वैल्यू है उसमें क्या होता है, मार्केट वैल्यू है वो टाइम टू टाइम एंड लोकेशन टू लोकेशन में डिफरेंट होता है और डिमांड एंड सप्लाई के ऊपर भी आधार रखता है। और जो मार्केट वैल्यू है वो जनरली डिपेंड्स होता है, जो इंडस्ट्रियल चेंजेस होता है उसके ऊपर भी मार्केट वैल्यू है वो डिपेंडेंट रहता है। उसके बाद जो ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी कहाँ कैसी है उसके ऊपर भी मार्केट वैल्यू डिपेंडेंट होता है। उसके बाद जो फैशन है उसमें वहाँ पे जो चेंज ऑफ फैशन की बात करें कि सपोज कि भाई जो पर्टिकुलर एरिया में वहाँ पे चेंज ऑफ फैशन कैसा है उसके हिसाब से भी मार्केट वैल्यू को हम कंसिडर करेंगे। और कॉस्ट ऑफ मटेरियल एंड लेबर, तो वहाँ पे जो कॉस्ट ऑफ मटेरियल एंड लेबर कितना है उसके हिसाब से भी मार्केट वैल्यू है उसको वो डिपेंडेंट रहती है। नाउ सेकंड वन इज अ बुक वैल्यू। सो द बुक इट इज द वैल्यू ऑफ प्रॉपर्टी शोन इन द अकाउंट बुक इन दैट पर्टिकुलर ईयर। तो बुक वैल्यू किसको बोलेंगे, कि जो वैल्यू ऑफ प्रॉपर्टी है जो अकाउंट बुक में जो पर्टिकुलर ईयर के लिए, तो उसको हम बोलेंगे बुक वैल्यू। जो अकाउंट बुक में जो पर्टिकुलर ईयर में जो वैल्यू दी गई होगी उसको बोलेंगे बुक वैल्यू। और बुक वैल्यू को किस तरीके से डिनोट करते हैं, तो बुक वैल्यू एट द एंड ऑफ पर्टिकुलर ईयर इज इक्वल टू ओरिजिनल कॉस्ट माइनस टोटल डिप्रिसिएशन टिल द एंड ऑफ दैट ईयर, तो उसको बोलेंगे हम बुक वैल्यू। नाउ थर्ड वन इज अ स्क्रैप वैल्यू। अगर हम मार्केट वैल्यू और बुक वैल्यू की बात करें तो बुक वैल्यू क्या होगी, जो बुक में जो वैल्यू आएगी तो उसको बोलेंगे बुक वैल्यू। और मार्केट वैल्यू क्या होगी, कि जो मार्केट में जो भी वो वैल्यू चल रहा होगा तो उसको बोलेंगे मार्केट वैल्यू। ओके, सो नाउ अनदर थर्ड टाइप इज स्क्रैप वैल्यू। स्क्रैप वैल्यू किसको बोलेंगे, स्क्रैप वैल्यू इज द वैल्यू ऑफ डिसमेंटल्ड materials of a property at the end of its utility period. तो scrap value किसको बोलेंगे, कि जो value dismantled material हो गया property का वो उसका जो end of its utility period तो उसको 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 scrap value बोलेंगे। ओके, तो scrap value में क्या आएगा, कि जो सपोज की बिल्डिंग की बात करें, बिल्डिंग की बात करें तो उसमें जो उसका लाइफ जो हुआ जो ओवर हो जाएगा तो उसके बाद क्या होगा, उसका यूटिलिटी पीरियड है वो भी खत्म हो जाता है। लेकिन वो क्या होता है कि बिल्डिंग की बात करें तो उसका जो लाइफ है वो ओवर हो जाता है, लेकिन उसके यूटिलिटी पीरियड में जो डिसमेंटल मटेरियल हो गया वो किस टाइप का, सपोज कि स्टील की बात करें, ब्रिक्स, टिम्बर, तो वो क्या होगा कि सर्टेन अमाउंट वो स्क्रैप वैल्यू जो बिल्डिंग है वो हमको मिलता है। तो वो स्क्रैप वैल्यू कितनी होगी, कि भाई जो आपका जो बिल्डिंग का और प्रॉपर्टी का जो वहाँ पे यूटिलाइजेशन टाइम पीरियड है वो ओवर हो गया, तो उसके बाद जो वैल्यू रहेगी वो कितनी रहेगी, तो उसको हम कंसीडर करेंगे 10%। सो द स्क्रैप वैल्यू ऑफ ए बिल्डिंग मे बी अबाउट 10% ऑफ इट्स टोटल कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन आएगा। और जो स्क्रैप वैल्यू है उसको हम जंक वैल्यू और डिमोलिशन वैल्यू भी बोल सकते हैं। नाउ नेक्स्ट डेफिनेशन इज सालवेज वैल्यू। सो सालवेज वैल्यू इट इज द एस्टिमेटेड वैल्यू ऑफ ए प्रॉपर्टी एट द एंड ऑफ इट्स यूजफुल लाइफ विदाउट बीइंग डिसमेंटल्ड। ओके, सो द सालवेज वैल्यू हम उसको बोलेंगे कि जो एस्टिमेटेड वैल्यू है प्रॉपर्टी का वो उसका जो एंड ऑफ यूजफुल लाइफ है, तो उसमें क्या होगा कि जो प्रॉपर्टी है वो डिसमेंटल नहीं होगी, तो उस वैल्यू को हम बोलेंगे सालवेज वैल्यू। और जो एग्जांपल की बात करें कि भाई जो स्क्रैप वैल्यू है आरसीसी वर्क का वो क्या आता है कि नेगेटिव आता है, लेकिन जो डिसमेंटलिंग एंड रिमूवल जो कॉस्टली आएगा तो उसके हिसाब से जो स्क्रैप वैल्यू आरसीसी का आएगा वो क्या आएगा, सालवेज वैल्यू में क्या आएगा कि भाई इट इज द एस्टिमेटेड वैल्यू ऑफ ए प्रॉपर्टी एट द एंड ऑफ इट्स यूजफुल लाइफ विदाउट बीइंग डिसमेंटल। तो उसका जो एस्टिमेटेड वैल्यू प्रॉपर्टी का है वो एट द एंड ऑफ यूजफुल लाइफ वो क्या होगा कि विदाउट डिसमेंटल होगा, तो उसको हम बोलेंगे सालवेज वैल्यू। नाउ फिफ्थ वन इज अ एकोमोडेशन वैल्यू। एकोमोडेशन वैल्यू में क्या है कि द वैल्यू ऑफ द सराउंडिंग एग्रीकल्चरल लैंड of a city which is expanding considerably will be more if the land is converted into accommodation land after obtaining approval from the competent authority. So accommodation value हम किसको बोलेंगे, कि भाई जो value है surrounding agriculture land है
सिटी का, उसको हम एक्सपांड करते जाएंगे, मोर एक्सपांड होता जाएगा, और उसको क्या होगा कि उसका जो वो लैंड है उसको हम कन्वर्ट करेंगे एकोमोडेशन लैंड, यानी कि उसका पर्पस है वो एकोमोडेशन पर्पस है। तो वो जो अप्रूवल के बाद क्या कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के बाद जो अप्रूवल आ जाएगा, तो उसके बाद जो वैल्यू हमको मिलेगी तो उसको हम बोलेंगे एकोमोडेशन वैल्यू। नाउ डाइस्ट्रेस वैल्यू, डाइस्ट्रेस वैल्यू किसको बोलेंगे कि जो प्रॉपर्टी इज सोल्ड एट अ लोअर प्राइस देन द मार्केट वैल्यू एट दैट टाइम, इट इज सेड टू हैव अ डाइस्ट्रेस वैल्यू। इट मीन्स डाइस्ट्रेस वैल्यू में क्या आएगा कि प्रॉपर्टी है उसको हम सोल्ड कर डालेंगे लोअर प्राइस में, एंड जो मार्केट वैल्यू है एट दैट टाइम वो क्या हो जाएगा, तो वो जो प्रॉपर्टी सोल्ड करने के बाद उसको क्या हो जाएगा कि उसका जो लोअर प्राइस आता आ जाएगा, तो वहाँ पर मार्केट वैल्यू जो एट दैट टाइम जो उसका वैल्यू होगा उसको बोलेंगे हम डाइस्ट्रेस वैल्यू। सो डाइस्ट्रेस वैल्यू है वो किस केस में डाइस्ट्रेस वैल्यू हम कंसिडर कर सकते हैं, तो सच डाइस्ट्रेस वैल्यू लाइक एज अ फाइनेंशियल डिफिकल्टीज ऑफ द सेलर, जबकि सेलर का जो फाइनेंशियल डिफिकल्टीज होगा तो उस वक्त क्या होगा कि डाइस्ट्रेस हो सकता है। उसके बाद फियर ऑफ वॉर, वॉर का फियर, राइट्स, अर्थक्वेक्स, क्वारल अमंग पार्टनर्स, जबकि पार्टनर्स के बीच जो डिस्प्यूट होता है तो उसके हिसाब से कोर्ट डिक्री एंड इनसफिशियंट नॉलेज ऑफ द सेलर, सेलर को इनसफिशियंट नॉलेज होता है, और इंटेंशन टू फेवर परचेसर, और जो परचेसर का इंटेंशन है वो फेवर में जाता है तो क्या हो जाता है कि जो डाइस्ट्रेस वैल्यू है वो हम उसको उस वैल्यू को हम डाइस्ट्रेस वैल्यू बोल सकते हैं। उसके बाद मोनोपोली वैल्यू, तो मोनोपोली वैल्यू में क्या है कि इन मोनोपोली वैल्यू में द प्रॉपर्टी पजेसेस सर्टेन एडवांटेजेस विथ रिस्पेक्ट टू एडजॉइनिंग प्रॉपर्टी ड्यू टू इट्स लोकेशन, साइज, शेप एटसेट्रा, द ओनर मे डिमांड फैंसी प्राइस, सच वैल्यू ऑफ ए प्रॉपर्टी इज नोन एज मोनोपोली वैल्यू। सो मोनोपोली वैल्यू में क्या आएगा कि भी जो प्रॉपर्टी पजेसेस है वो सर्टेन एडवांटेजेस की बात करें विथ रिस्पेक्ट टू एडजॉइनिंग प्रॉपर्टी ड्यू टू इट्स लोकेशन, साइज, शेप एटसेट्रा, एंड द ओनर मे डिमांड फैंसी प्राइस, तो जो ओनर है उसको वो क्या होगा कि उसको फैंसी प्राइस वहाँ से मिल सकता है, और इस टाइप की प्रॉपर्टी की वैल्यू है उसको हम बोलते हैं मोनोपोली वैल्यू। उसके बाद रिप्लेसमेंट वैल्यू, रिप्लेसमेंट वैल्यू में क्या आएगा, इट इज द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द प्रॉपर्टी और पोर्शंस देयर ऑफ इफ दिस हैव टू बी रिप्लेस्ड एट द करंट मार्केट रेट, जो प्रेजेंट वैल्यू प्रॉपर्टी का है और जो पोर्शंस का है तो उसको अगर हम रिप्लेस करते हैं करंट मार्केट रेट से तो उसको बोलेंगे रिप्लेसमेंट वैल्यू। उसके बाद इन्वेस्टमेंट वैल्यू, इट इज द प्रॉपर्टी इंडिकेट्स द अमाउंट ऑफर्ड बाय अ प्रूडेंट परचेसर बाय कीपिंग इन व्यू द एडवांटेजेस ऑफ पजेसिंग द प्रॉपर्टी फ्रॉम इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू, जो प्रॉपर्टी है प्रॉपर्टी इंडिकेटर्स है उसमें क्या होगा कि अमाउंट ऑफर होगा प्रूडेंट परचेसर्स के द्वारा, उसके लिए क्या हो जाएगा उसमें जो कीपिंग व्यू ऑफ द एडवांटेजेस पजेसिंग का प्रॉपर्टी का होगा, जो इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से वो हम इन्वेस्ट कर रहे होते हैं तो उस वैल्यू को बोलेंगे इन्वेस्टमेंट वैल्यू। उसके बाद बात करते हैं हम सेंटीमेंटल वैल्यू की, तो सेंटीमेंटल वैल्यू किसको बोलेंगे, व्हेन अ प्रॉपर्टी इज सोल्ड फॉर परचेज, व्हेन अ प्रॉपर्टी इज सोल्ड फॉर परचेज एट अ हायर वैल्यू देन द मार्केट वैल्यू ड्यू टू प्लेइंग ऑफ सेंटीमेंट्स इन द माइंड ऑफ द ओनर और द परचेसर, दिस इज नोन एज सेंटीमेंटल वैल्यू। तो जो प्रॉपर्टी है उसको सोल्ड और परचेज हायर वैल्यू पे करेंगे, जबकि मार्केट वैल्यू के कंपेरिजन में जब मार्केट वैल्यू जो चल रहा होगा उसके कंपेरिजन में हायर वैल्यू है उसको हम देंगे ड्यू टू प्लेइंग ऑफ सेंटीमेंट्स इन द माइंड ऑफ द ओनर, और जो ओनर और परचेसर है उसके माइंड में सपोज की भाई जो ज़्यादा भाव के यानी जो वो मन में जो जताई जाती है वो ओके, तो उस हिसाब से वो जो प्रॉपर्टी का जो मार्केट वैल्यू है उसके कंपैरिजन में वो हायर प्राइस पे वो परचेस करते हैं या सेल करते हैं, तो इस जो वैल्यू आती है तो उसको बोलेंगे हम सेंटीमेंटल वैल्यू। तो दिस में कॉज ड्यू टू द फॉलोइंग रीजंस, उसमें जो रीजंस कौन कौन सा है, तो भाई जो ओनर है वो सो मच अटैच हो गया डिमांड फैंसी प्राइस के लिए, तो उसके कारण भी सेंटीमेंट है वो वहाँ पर हो सकता है,
उसके बाद द सिचुअल एंड क्लास ऑफ द प्रॉपर्टी में सूट प्रोस्पेक्टिव परचेसर, जो परचेसर के जो प्रोस्पेक्टिव है उससे जो सिचुअल और क्लास ऑफ प्रॉपर्टी है वो सूट होती होगी तो भी हो सकता है। उसके बाद इफ अ प्रॉपर्टी इज फॉर सेल एंड प्रोस्पेक्टिव परचेसर्स आर डिटरमाइंड टू आउटबिट ईच अदर द सेलिंग प्राइस सेल डेफिनेटली बी हायर देन द मार्केट वैल्यू। Whenever we have to go suppose such a price, a property is for selling and जो two prospective purchaser होगा तो उसके हिसाब से क्या होगा, जो उसका outbid होगा वो each other से वो जो cross करेंगे तो उसके हिसाब से क्या हो जाएगा कि जो उसका selling price है वो definitely higher market value से higher हो सकता है, तो इसलिए sentimental value इसको हम बोलते हैं। उसके बाद speculative value में क्या है कि जो प्रपोजल टू कंस्ट्रक्ट अ नेशनल हाईवे और एयरपोर्ट और वाटर लाइन और द लाइक एंड अनडेवलप्ड एरिया विल कोज अ राइज इन वैल्यू। जो कंस्ट्रक्शन नेशनल हाईवे जो एयरपोर्ट यानी कि वाटर लाइन उसका जो तो अनडेवलप्ड एरिया में क्या होगा इस टाइप की चीज़ें होगी तो इसका जो वैल्यू है वो बढ़ जाता है। एंड स्पेक्यूलेटर परचेज दिस प्रॉपर्टी एट अ लोअर प्राइस इज नॉन एज स्पेक्यूलेटिव वैल्यू। जो स्पेक्यूलेटर है वो परचेस प्रॉपर्टी को लोअर प्राइस पे करेगा तो इस वैल्यू को हम बोलेंगे स्पेक्यूलेटिव वैल्यू। उसके बाद एनुअल वैल्यू, लोकल अथॉरिटी हैज टू डिसाइड द एनुअल वैल्यू ऑफ द प्रॉपर्टी सो दैट टैक्सेस कैन बी कैलकुलेटेड ऑन दैट बेसिस। सच एनुअल वैल्यू ऑफ द प्रॉपर्टी हैज टू बी फिक्स्ड बाय ऑब्जर्विंग द प्रिंसिपल्स ऑफ रेटिंग वैल्यूएशन। जो लोकल अथॉरिटी है वो डिसाइड करेंगी एनुअल वैल्यू प्रॉपर्टी की और उसके हिसाब से जो टैक्स है वो भी कैलकुलेट वो उसी बेसिस पे होगा और जो सच दिस टैक्स की एनुअल वैल्यू होगी प्रॉपर्टी की तो फिक्स्ड होगा ऑब्जर्विंग जो प्रिंसिपल ऑफ रेटिंग वैल्यूएशन के आधार पे, तो इस वैल्यू को हम बोलेंगे एनुअल वैल्यू। उसके बाद पोटेंशियल वैल्यू, व्हेन अ प्रॉपर्टी इज कैपेबल ऑफ फेचिंग मोर रिटर्न ड्यू टू इट्स alternative use or by advantageous planning or by providing some development works such as inherent value of a property is known as property value. So whenever we have to go for a property और जो fetching more return जो alternative उसका use होगा तो उसके हिसाब से जो return है वो fetch ज़्यादा होने की संभावना है, तो उसका जो advantageous planning है जो some development works है तो उसके हिसाब से क्या होगा भाई जो वो उसकी जो इनहेरियंट वैल्यू प्रॉपर्टी की है तो उस वैल्यू को बोलेंगे हम पोटेंशियल वैल्यू। उसके बाद है ऑक्यूपेशन वैल्यू, व्हेन द परचेसर्स आर अट्रैक्टेड टू ओन द प्रॉपर्टी फॉर ऑक्यूपाइंग फॉर देयर पर्सनल यूजेस विच इज रिगार्डेड एज अ नेसेसिटी एंड नो सेटिस्फैक्ट्री सब्स्टिट्यूट्स एग्जिस्ट देन दिस इज नॉट एज ऑक्यूपेशन वैल्यू। जब परचेसर्स जो होगा क्या होगा कि जो उसके ऑन प्रॉपर्टी अट्रैक्ट होगा ऑक्यूपाइंग देयर पर्सनल यूज, तो पर्सनल यूज के हिसाब से जो प्रॉपर्टी है उसके ऊपर वो अट्रैक्ट होगा और दिस इज द नेसेसिटी विच इज रिगार्डेड एज अ नेसेसिटी एंड नो सेटिस्फैक्ट्री सब्स्टिट्यूट एग्जिस्ट, तो उसके हिसाब से जो उसमें सेटिस्फेक्शन के सब्स्टिट्यूट होने के चांसेस नहीं हुए तो उस हिसाब से जो वैल्यू वहाँ पे मिलेंगी उसको बोलेंगे हम ऑक्यूपेशन वैल्यू। उसके बाद प्रेजेंट वैल्यू, द वैल्यू ऑफ ए प्रॉपर्टी कैलकुलेटेड फ्रॉम प्रेजेंट मार्केट रेट इज नॉन एज प्रेजेंट वैल्यू। जो वैल्यू प्रॉपर्टी है उसको हम कैलकुलेट करेंगे प्रेजेंट मार्केट रेट से तो उसको बोलेंगे हम प्रेजेंट वैल्यू। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे डिफरेंट 15 वैल्यू हमने देखी, पहले मार्केट वैल्यू, सेकंड बुक वैल्यू, थर्ड स्क्रैप वैल्यू, फोर्थ वन इज साल्वेज वैल्यू, आफ्टर दैट एकोमोडेशन वैल्यू, डायस्ट्रेस वैल्यू, मोनोपोली वैल्यू एंड रिप्लेसमेंट वैल्यू, इन्वेस्टमेंट वैल्यू, सेंटीमेंटल वैल्यू, स्पेक्यूलेटिव वैल्यू, एनुअल वैल्यू, पोटेंशियल वैल्यू, ऑक्यूपेशन वैल्यू एंड प्रेजेंट वैल्यू। इस तरीके से हमने यहाँ पे 15 टाइप्स ऑफ वैल्यू देखी। ओके, उसके बाद बात करते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग वैल्यू ऑफ ए प्रॉपर्टी। तो जो वैल्यू ऑफ ए प्रॉपर्टी है उसमें कौन कौन से फैक्टर्स है वो अफेक्ट करते हैं, तो फर्स्ट वन इज डिमांड एंड सप्लाई, पहला है डिमांड एंड सप्लाई। ओके, दूसरा वाला है मेंटेनेंस, थर्ड वन इज अ राइज इन पॉपुलेशन, फोर्थ वन इज एबनॉर्मल कंडीशंस, फिफ्थ वन इज कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन, सिक्स्थ वन इज पर्पस ऑफ परचेस, सेवन्थ वन इज क्लाइमेटिक कंडीशंस, एट वन टाउन प्लानिंग एक्ट, आफ्टर दैट
life improvement by public schemes, migration, interest of scheduled banks. So here first one is the demand and supply. The demand and supply mein kya ho gaya? Few buyers as compared to a number of properties available for sale in a locality will result in low prices for the property and vice versa. तो फ्यू बायर्स हो गया वो क्या होगा भाई एज कम्पेयर टू नंबर ऑफ प्रॉपर्टीज अवेलेबल फॉर सेल. तो उसके पास जो नंबर ऑफ प्रॉपर्टीज होगी सेल के लिए इन अ लोकेलिटी विल रिजल्ट इन लो प्राइसेस फॉर द प्रॉपर्टी एंड वाइस वर्सा. तो उसी हिसाब से डिमांड एंड सप्लाई है वो एक फैक्टर से वो अफेक्ट करता है. सेकेंड वन इज अ मेंटेनेंस. इफ अ प्रॉपर्टी इज प्रॉपरली मेंटेन इट्स लाइफ विल इंक्रीज एंड इट्स वैल्यू विल बी हायर. तो जो वैल्यू प्रॉपर्टी में मेंटेनेंस है तो मेंटेनेंस क्या है कि अगर हम प्रॉपर्टी का अच्छे से मेंटेनेंस करेंगे तो उसकी वैल्यू है वो हायर होगी और उसका जो वैल्यू है वो अच्छा सा मिल सकता है. थर्ड वन इज राइज इन पॉपुलेशन. इफ राइज इन पॉपुलेशन की बात करें तो राइज इन पॉपुलेशन ड्यू टू ग्रोथ ऑफ न्यू इंडस्ट्रीज विल रिजल्ट इन हैवी डिमांड फॉर लैंड बिल्डिंग एंड प्रॉपर्टीज. उसके बाद एबनॉर्मल कंडीशंस. तो एबनॉर्मल कंडीशंस यानी कि नॉर्मल सिचुएशन नहीं होगी तो उस हिसाब से क्या होगा कि ड्यू टू एबनॉर्मल इनसिक्योर कंडीशंस लाइक रायट्स वॉर अर्थक्वेक जो नेचुरल हैजार्ड्स की बात कर सकते तो वैल्यूज मे ड्रॉप एंड रिमेन सो फॉर अ कंसिडरेबल पीरियड. तो इस कंडीशंस को हम बोलेंगे एबनॉर्मल कंडीशंस. उसके बाद कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन. तो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन में क्या आएगा द प्रेजेंट कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन अफेक्ट्स द वैल्यू ड्यू टू रेपिड चेंज ऑफ प्राइस इंडेक्स इन कंपेरिजन विद द रेट ऑफ डिप्रिसिएशन. जो प्रेजेंट कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन का वो अफेक्ट करेगा वैल्यू को ड्यू टू रेपिड जो उसके जो रेपिड चेंज प्राइस इंडेक्स का कंपेरिजन हो गया विद द रेट ऑफ डिप्रिसिएशन में. उसके बाद पर्पज ऑफ परचेज. द पर्पज फॉर विच द प्रॉपर्टी इज परचेज ग्रेटली अफेक्ट द वैल्यू ऑफ द प्रॉपर्टी. इफ ए लैंड इज परचेज For residence, its value will be higher. उसके बाद next climatic conditions. In a region of good climate, more and more people will prefer to stay and will result in higher value of a property. तो एक point है climatic conditions. Climatic conditions में क्या होगा क्योंकि climatic conditions में अगर उसका जो climate है वो अच्छा होगा तो क्या होगा value property है वहाँ पे हमको price है वो अच्छी मिल सकती है और प्रॉपर्टी की जो हायर वैल्यू प्रॉपर्टी है वो हो सकती है. उसके बाद टाउन प्लानिंग एक्ट. टाउन प्लानिंग एक्ट में इफ द प्लानिंग अथॉरिटी ऑफ ए लोकेलिटी डिसाइड्स टू कन्वर्ट अ पर्टिकुलर रेजिडेंशियल जोन इनटू अ कमर्शियल जोन. जो प्लानिंग अथॉरिटी ही लोकेलिटी है वो डिसाइड करेगी पर्टिकुलर रेजिडेंशियल जोन है उसको कॉमर्शियल जोन में ओके. तो उसके रिगार्डिंग क्या होगा देयर विल बी सडन शूटिंग अप ऑफ द वैल्यूज इन दैट एरिया. तो जो वहाँ पे जो सडन शूटिंग अप ऑफ द वैल्यूज होगा एरिया का वो बढ़ सकता है. उसके बाद बात करें आगे तो लाइफ. लाइफ में क्या है जो न्यू प्रॉपर्टी है उसकी जो हायर वैल्यू एंड ओवर प्रॉपर्टी है लोअर वैल्यू. तो जो वैल्यू प्रॉपर्टी के फैक्टर्स में उसका लाइफ स्पान है वो भी एक कंसिडरेबल पॉइंट हो सकता है. इससे वो क्या है कि अगर जो न्यू बिल्डिंग होगा तो उसका प्राइस क्या आएगा ज़्यादा आएगा. अगर वो लो न्यू बिल्डिंग यानी कि ओल्ड बिल्डिंग का तो उसका प्राइस क्या तो क्या कम आएगा. उसके बाद इम्प्रूवमेंट बाय पब्लिक स्कीम्स. तो जो टेकिंग अप ऑफ एनी पब्लिक सर्विस स्कीम लाइक वाटर लाइन सीवर लाइन मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट एक्सेट्रा टू एन एरिया विल टेंड टू मेक द एरिया मोर अट्रैक्टिव एंड विल बी क्लोजली फॉलोड बाई एन इंक्रीज इन लैंड वैल्यूज. तो क्या है कि भाई जो टेकिंग एनी पब्लिक सर्विस स्कीम है लाइक वाटर लाइन सीवर लाइन मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट टू एन एरिया विल टेंड टू मेक द एरिया मोर अट्रैक्टिव एंड विल बी क्लोजली फॉलोड बाई इंक्रीज इन लैंड वैल्यूज. तो उसके हिसाब से जो पब्लिक स्कीम्स का इम्प्रूवमेंट होगा सपोज कि वहाँ पे गार्डन आ सकता है लेक है तो उसके हिसाब से वैल्यू प्रॉपर्टी है वो इंक्रीज हो सकती है. उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इज माइग्रेशन. द माइग्रेशन ऑफ पीपल टू और फ्रॉम द एरिया में इंक्रीज और डिक्रीज द लैंड प्राइस. तो माइग्रेशन में क्या कि माइग्रेशन ऑफ पीपल फ्रॉम द एरिया में इंक्रीज और डिक्रीज द लैंड प्राइसेस हो सकते हैं. उसके बाद इंटरेस्ट ऑफ शेड्यूल्ड बैंक्स. बाय द लोअरिंग ऑफ द शेड्यूल्ड बैंक इंटरेस्ट हायर मे बी द इंटरेस्ट ऑफ पीपल फॉर मेकिंग मोर मनी अवेलेबल फॉर इन्वेस्टमेंट इन प्रॉपर्टी एंड वाइस वर्सा. तो जो शेड्यूल्ड बैंक्स में इंटरेस्ट तो क्या है कि भाई जो लोअरिंग ऑफ द शेड्यूल्ड बैंक इंटरेस्ट है तो उसके हिसाब से जो हायर मे बी द इंटरेस्ट ऑफ पीपल
फॉर मेकिंग मोर मनी अवेलेबल फॉर इन्वेस्टमेंट इन प्रॉपर्टी एंड वाइस वर्सा, तो उसके हिसाब से भी इंटरेस्ट ऑफ शेड्यूल बैंक से वो भी एक फैक्टर्स वैल्यू प्रॉपर्टी में अफेक्ट कर सकते। तो हमने यहाँ पे कुल मिला के 12 पॉइंट्स देखे। फर्स्ट वन डिमांड एंड सप्लाई, सेकंड वन इज मेंटेनेंस, थर्ड वन इज राइजिंग पॉपुलेशन, फोर्थ वन इज एबनॉर्मल कंडीशंस, फिफ्थ वन कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन, सिक्स्थ वन पर्पज ऑफ परचेज, सेवन्थ वन क्लाइमेटिक कंडीशंस, एट्थ वन टाउन प्लानिंग एक्ट, नाइन्थ वन लाइफ, टेंथ इम्प्रूवमेंट बाई पब्लिक स्कीम्स, उसके बाद माइग्रेशन एंड लास्ट वन इज इंटरेस्ट ऑफ शेड्यूल बैंक्स। सो नाउ दिस वीडियो लेक्चर इज हियर ओवर। थैंक यू।